दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे हाथ में एक रियलमी का एयरफोन है। तो ये खराब हो चुका है। तो आज की वीडियो में हम क्या करेंगे, इसी को रिपेयर करके दिखाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको हमारे साथ अंत तक बने रहना पड़ेगा। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। हमारे इस ईयरफोन के दोस्तों स्पीकर बिल्कुल ओके है और स्पीकर की साइड से जो कनेक्शन है वो भी बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन हमारे इस ईयरफोन में प्रॉब्लम दोस्तों कहाँ से हो रही है, ये जैक की साइड से हो रही है। तो जैक की साइड से कंडक्टर कमज़ोर होते हैं, वो टूट जाते हैं। तो हम इस वीडियो में आपको यही रिपेयर करके दिखाएंगे। तो चलिए फटाफट से जैक को ओपन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें टोटल आपको 4 वायर दिख रहे होंगे। इसमें 2 वायर सेपरेट हैं और 3 वायर सिंगल है। लेकिन आपको अगर ध्यान से देखेंगे तो रेड वायर के ऊपर कुछ कॉपर के कंडक्टर लिपटे हुए हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस रेड वायर के ऊपर से उस कॉपर के कंडक्टर को सेपरेट करना पड़ेगा। और ये जो दो आपस में गोल्डन कलर के वायर आपस में मिले हुए हैं, इनके साथ ही उसको सेपरेट करना पड़ेगा। तीनों को हम इसमें मिला देंगे तो टोटल हमारे 4 वायर बन जाएंगे। तो हम इन 4 वायर का कनेक्शन आपको वीडियो में करके दिखाएंगे कि जैक में इन 4 वायरों का कनेक्शन कहाँ पर होता है। देखिए दोस्तों, आपको ये 2 वायर दिख रहे होंगे, ये ग्रीन और ब्लू कलर के, ये लेफ्ट राइट ऑडियो के लिए, और जो रेड वायर है ये माइक के कनेक्शन के लिए। और ये जो मोटा सा वायर दिख रहा होगा आपको गोल्डन कलर का, इसमें 3 वायर एक साथ सेपरेट है। तो ये दोस्तों ये ग्राउंड है दोस्तों। तो चलिए इसके फटाफट से अपने जैक पर कनेक्शन कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। Subscribe now and press the bell icon.